खांसी कॉफ को कैसे दूर करें? अदरक शहद का मिश्रण, 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाएं। दिन में 2-3 बार लेने से सूखी खांसी और गले की जलन कम होती है। तुलसी और अदरक की चाय, 4-5 तुलसी के पत्ते, 1 इंच अदरक, 1 कप पानी में उबालें। स्वाद के लिए शहद मिला सकते हैं। ये कफ ढीला कर खांसी शांत करता है। हल्दी वाला दूध, 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर रात को सोने से पहले पिएं। हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। गरम सूप या काढ़ा अदरक, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, तुलसी, शहद से बना काढ़ा खांसी में राहत देता है। सावधानियां, ठंडी चीजें, आइसक्रीम, ठंडा पानी और धूल मिट्टी से बचें। धूम्रपान या सेकंड हैंड स्मोक से दूरी रखें। नोट: अगर खांसी तेज है, सांस लेने में तकलीफ है या बलगम में खून है तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श करें।